उधर ये मम्मी खड़ी है, ये इसका बच्चा है। जैसे कि छोटे बच्चे का ध्यान एक माँ हमेशा रखती है, ऐसे ही गाय माँ ये बिल्कुल पास खड़ी है इसकी, क्योंकि अभी छोटा है ना, जब बड़ा हो जाएगा तब थोड़ा अपना ध्यान खुद रख लेगा। अभी ये दोनों जा रहे हैं। माधवी, ये सभी माँ है, माँ माँ। बहुत ही मस्त होकर के दूध पी रहा है। इधर ये खड़े हैं, उधर वो खड़ी है, उसका भी एक छोटा सा बच्चा है। इसने खूब गोभी मटर मीठी रोटी खाई हुई है। हाथ चाट दो, चाट दो। प्यार के बदले प्यार। ये दोनों माँ बेटा मेरे पास खड़ी हैं।